अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मेरा नाम अदनान खान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं दोस्तों आज की वीडियो गुलबर्ग ग्रीन इस्लाबाद पे है इससे पहले भी मैं आप लोगों के साथ एक वीडियो बना के शेयर कर चुका हूँ तो थोड़ा सा आपको मैप पे समझाते हैं कि मैं कहाँ से वीडियो स्टार्ट करूँगा और आपको कौन कौन सा एरिया दिखाऊँगा तो दोस्तों यहाँ से मैं अपनी वीडियो स्टार्ट करूँगा ये रिफ़ा इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी है इससे पहले थोड़ा सा पहले ये इस रोड से मैं ये एक्सप्रेस वे है गुलबर्ग ग्रीन का यहाँ से मैं अपनी वीडियो स्टार्ट करूँगा थोड़ा सा एरिया मैं आपको मार्गेला एवेन्यू को दिखाऊँगा उसके बाद आप ये गुलबर्ग एक्सप्रेस वे पर ये वाला एरिया देखेंगे उसके बाद आप थोड़ा सा एरिया पाइन एवेन्यू का देखेंगे और पाइन एवेन्यू पे ये एक पार्क है थोड़ा सा ये आप एरिया देखेंगे पाइन एवेन्यू के बाद आप पाइन एवेन्यू से लेके पार्क एवेन्यू का जो राउंड अबाउट है इसके दरमियान वाला एरिया देखेंगे और उसके बाद मैं आपको पार्क एवेन्यू का थोड़ा सा एरिया दिखाऊँगा और पार्क एवेन्यू के लास्ट पे एक कमर्शियल है ये कमर्शियल एरिया है थोड़ा सा एरिया आप ये देखेंगे उसके बाद आपको ये क्रिकेट ग्राउंड इसका थोड़ा सा विजिट करवाया जाएगा इसके बाद आप गुलबर्ग एक्सप्रेस वे पे ये वाला एरिया देखेंगे लास्ट में आपको मैं आ, जो इसका हेड ऑफ़िस है गुलबर्ग ग्रीन का ये वाला एरिया दिखाऊंगा और उसके बाद आपको ये गुलबर्ग माल जो है ये एरिया लास्ट में दिखाया जाएगा और उसके बाद थोड़ा सा एरिया आपको गुलबर्ग ग्रीन इंटरचेंज का दिखाया जाएगा तो वीडियो की तरफ चलते हैं और आपको वीडियो में दिखाते हैं अभी आप मरगला एवेन्यू देख रहे हैं इसके दोनों साइड पे काफ़ी बड़े बड़े फार्म हाउसेज हैं और इस जहाँ से ये स्टार्ट होती है वहाँ पे आ, रिफाया यूनिवर्सिटी का कैंपस है अभी मैं खड़ा हूँ पाइन एवेन्यू पे जो कि ब्लॉक डी पे है और इसमें एक छोटा सा पार्क है जो कि काफ़ी खूबसूरत तरीके से उसको मेंटेन किया गया है ये पार्क है और काफ़ी ग्रीन और बड़े अच्छे तरीके से इसको मेंटेन किया गया है ये पार्क एवेन्यू रोड है जो कि ब्लॉक ए और ब्लॉक सी के दरमियान से गुजरता है लेफ्ट पे ब्लॉक ए है और राइट पे ब्लॉक सी है इसके लास्ट पे एक कमर्शियल है जो आगे आप देखेंगे ये क्रिकेट ग्राउंड का एरिया है और ये ब्लॉक सी में है ये राइट साइड पे जो आपको बिल्डिंग नजर आ रही है ये गुलबर्ग ग्रीन का हेड ऑफिस है ये बिल्डिंग हेड गुलबर्ग ग्रीन का हेड ऑफिस है और इसके साथ एक कमर्शियल एरिया है ये सामने जो आपको बिल्डिंग नजर आ रही है ये गुलबर्ग मॉल की बिल्डिंग है ये गुलबर्ग ग्रीन का सेविक सेंटर है जो कि कमर्शियल हब है जब आप एक्सप्रेस वे से गुलबर्ग ग्रीन की तरफ एंटर होते हैं तो ये मेन गेट के लेफ्ट साइड पे सेविक सेंटर है यह है जी गुलबर्ग इंटरचेंज जिसको काफ़ी ख़ूबसूरत तरीके से सजाया गया है लैंडस्केपिंग का काम बहुत अच्छे तरीके से किया गया है गुलबर्ग ग्रीन की वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा नए आने वाले दोस्तों से रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे भी ज़रूर क्लिक करें ताकि ऐसी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों से मुलाकात होगी तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए अल्लाह हाफिज़